चलो भैया सुबह हो गई, जैसा बोला था वो करो। क्या बोला था यार, याद लो नहीं हमें। फिर भूल गए तुम। हर बार का तुम्हारा यही रहता है, जब बोलो। खाना बन गया है, खाना खाना हो तो बता देना ठीक है, वरना दूध रोटी खा लेना। मम्मी क्या बना है? तुम दूध रोटी खा दूध रोटी हम नहीं खाएंगे, हम कुछ मंगा दोगे। अबे यार तुम वो सब छोड़ो, लेकिन तुम चिल्ला क्यों रहे हो हमें? चिल्ला इसलिए रहा कि तुमने बोला था कि घूमने चलेंगे। रोटी कितनी अच्छी बनी। कब बोला था यार? बस यही अच्छा नहीं लगता हमको, तुम भूल जाते हो। कब बोला था? कल भी बोला था, परसों भी बोला था। याद नहीं आ रहा है। हमको अच्छे से याद है, बस हमें नहीं पता। बस चलना पड़ेगा। चलो अब चलो बस। पढ़ाई बाद में कर लेना, ये लो दूध रोटी खाना तो खाओ, ना रहने दो। हाँ ला खाएंगे।